बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु टू ऑल ऑफ़ यू। आई होप दैट यू ऑल विल बी फाइन। सो डियर स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर न्यू चैप्टर। सो बिफोर स्टार्टिंग आवर टुडेज लेक्चर, आई एम गोइंग टू आस्क यू क्वेश्चंस फ्रॉम यू कंसर्निंग विद टुडेज टॉपिक। माई फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट हाउ डू यू कम्युनिकेट विद अ फ्रेंड हु लिव्स इन अनदर सिटी। Means to say that if you want to contact with your friend who is living in another city, how you will communicate with him? Simply think that you don't have a cell phone, so how you will communicate with him? यानी कि आप उसके साथ कैसे राबता करेंगे? So basically we'll write a letter to communicate with a friend who lives in another city. कि अगर हमारा कोई दोस्त दूसरे शहर में रहता है तो उसके साथ राबता रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, खत लिखते हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज डू यू राइट लेटर्स टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स। क्या आप अपने दोस्तों और ख़ानदान के अफराद को खतूत लिखते हैं? सो इट्स दिस क्वेश्चन आंसर डिपेंड्स अपॉन यू। इफ़ यू राइट देन ऑब्वियसली यू विल आंसर इट दैट येस आई राइट अ लेटर टू माई फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स, एंड इफ़ यू डोंट देन यू राइट नो आई वॉन्ट write letters to my friends and family members. No, I don't write letters to my friends and family members. The third question is that how many parts of a letter are there? And its answer will be, before answering this question, I am going to ask from you that how many parts of a letter you should know. So, I hope so that few students must know that how many parts of a letter. But those students who don't know, I am going to tell them and I'm answering them that there are four parts of a letter. Basically there are four parts of a letter, and these are beginning or heading, the second part is salutation or greeting, the third part is body of the letter, and fourth, last but not the least part is that ending or subscription. So in the beginning part, I'm giving you a simple an image of a letter. For example, I'm writing a letter. First of all, you know very well that we will write examination hall, then a.b.c, that's address, okay, city, abc, and then date. So these three parts of a letter are known as beginning or heading. We call them as beginning or heading. Then to whom you are writing a letter, you convey your you can say that my dear friend, my dear cousin, my dear father, mother, to whom you are writing a letter. So when you will mention that person to whom you are going to write a letter, then that part of a letter is known as salutation or greeting. That part of a letter is known as salutation or greeting. Then the third part of a letter, the body of the letter, that contains the main purpose of the letter, that main theme, main idea, that why you are writing this letter. So I'm, for example, if you are writing a letter to your friend, then you will write my dear friend to whom you are writing a letter, for example, my dear Hamza, you will be very glad to know that I have passed my third class examination and now I am in fourth class, I got first position, etc. So all these information which you are writing is given in body. Fourth, last but not the least part is known as ending or subscription. Ending or subscription means to say yours loving friend, your loving friend, yours sincerely, etc., etc., XYZ, and the last your name. So that part of a letter is known as ending or subscription. So after that, the question arises that how many types of a letter are there? So basically there are two main types of a letter. The one is informal letter and the second one is formal letters. Informal letters are those written to friends and relatives, etc. in our daily life. यानी कि अगर आप इतनी किसी दोस्त को खत लिखते हैं, ठीक है, रिलेटिव को, रिश्तेदार को खत लिखते हैं, तो वो गैर रस्मी होता है. क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ, आप क्या कर रहे हैं? ठीक है, इस तरह का कुछ भी. और फॉर्मल लेटर्स क्या होते हैं? जो कि बिजनेस और ऑफिशियल पर्पजेज के लिए लिखे जाते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर आपको किसी के साथ कोई एप्लीकेशन की अगर बात करें, सिंपल, आपने अपने हेडमास्टर को एप्लीकेशन या नूर स्कूल के प्रिंसिपल या चेयरमैन को एप्लीकेशन लिखनी है, सो ये भी हमारे पास लेटर की ही एक किस्म होगी. और ये कौन सी काइंड में आ जाएगा? ये फॉर्मल में आ जाएगा. ठीक है, सो नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर टुडेज लेक्चर.
Now open your books from page number 141, and the chapter's name is A Family Trip to Naran. So here you can see, basically that is an informal letters. Informal means unofficial, यानी कि गैर रस्मी. अब informal letter है, ऑब्वियसली अपनी फ्रेंड को लिख रही होगी, दोस्त को लिख रही होगी या लिख रहा होगा, इस वजह से ये हमारे पास है इनफॉर्मल लेटर. अब इनफॉर्मल लेटर के बारे में हमें बुक में क्या बता रहे हैं कि इनफॉर्मल लेटर्स आर सोशल आर फ्रेंडली लेटर्स, के इनफॉर्मल लेटर्स समाजी या दोस्ताना हतूत होते हैं. दे आर यूजुअली रिटन टू पीपल वी नो पर्सनली, आमतौर पर ये ऐसे लोगों को लिखे जाते हैं जिन्हें हम लोग जानते हैं. फॉर एग्जाम्पल मेम्बर्स ऑफ आर फैमिली रिलेटिव फ्रेंड्स आर पेन फ्रेंड्स, मिसाल के तौर पर हमारे खानदान के अफराद, हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त या हमारे कलमी दोस्त वगैरह, इनको हम लोग क्या करते हैं इनफॉर्मल लेटर्स लिखते हैं. अब फॉर्मेट में आपको बता रहा है कि सबसे पहले राइटर्स एड्रेस सेंडर्स एड्रेस, यानी कि पहले अपना एड्रेस लिख दिया, ठीक है, जो लिख रहा है ख़त, ठीक है, या जो भेज रहा है वो अपना एड्रेस लिखेगा, ठीक है. यहाँ पर हम लोग लेटर्स में अगर बात करें तो हम लोग लिखते होते हैं एग्जामिनेशन हॉल. अब यहाँ पर ये है जगह का नाम मेंशन, तो हम लोग वहाँ पर सिटी की जगह क्या लिखते होते हैं ए डॉट बी डॉट सी, कैपिटल ए बी सी. उसके बाद थर्ड नंबर पे हम लोग डेट मेंशन करते हैं, ठीक है. फॉर एग्जांपल आज 19th है तो 19th लिख दी. आगे सैल्यूटेशन वही बात, डियर फरा, डियर हमजा, डियर सलमा, डियर सबा, जिसको भी हाथ लिख रहे हैं आगे उसका नाम मेंशन कर दिया, और उसके बाद आगे खत शुरू हो गया. अब हम लोग बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ. तो आज के टॉपिक में हमारे पास क्या है जी, सबसे पहले तो वही बात है कि ये बिगिनिंग है, ठीक है, यहाँ से लेके हाउस 166 ए फेज 5 फैजाबाद पिशावर 1st March 2017, यहाँ तक हमारे पास है जो लेटर का वो कौन सा पार्ट है, फर्स्ट पार्ट है. और फर्स्ट पार्ट कौन सा था, बिगिनिंग आर हेडिंग. फिर हम लोग बढ़ते हैं जी दूसरे पार्ट की तरफ. दूसरे पार्ट में हमारे पास था सैल्यूटेशन, और सैल्यूटेशन में हमारे पास क्या आता है, ये ग्रीटिंग डियरेस्ट सारा. इसका मतलब ये हुआ कि हाथ किसको लिखा जा रहा है, सारा को लिखा जा रहा है. सो प्यारी सारा. अब आगे प्यारी सारा के बाद आगे बात हम लोग शुरू करते हैं, तो वो कहाँ पर हो गया, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, उसे हम लोग बोलेंगे बॉडी ऑफ द लेटर, यानी कि लिखने का मकसद क्या है, मुद्दा क्या है, ठीक है. सो बेसिकली यू विल हैव टू टेक अ पेन और पेंसिल इन योर हैंड, बिकॉज there are a few new words which you will have to underline, and you will have to write their English meanings and Urdu meanings on your books, and after that you will have to write it on your neat copies too. So I hope this letter finds you in good health and lots of happiness. I hope, mujhe umeed hai, this letter finds you in good health, ki ye khat aapko jab milega to aapki sehat theek hogi, and lots of happiness, aur bahut zyada khushi bhi layega, yani ki aap theek honge aur aapke liye खुशी भी लाएगा. मुझे उम्मीद है कि जब यह ख़त आपको मिलेगा तो आप ठीक होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे, सॉरी होंगी. योर लेटर हैड बीन वेटिंग फॉर मी इन आवर लेटर बॉक्स बिकॉज वी वर अवे फ्रॉम होलीडे होम फॉर अबाउट अ वीक. योर लेटर हैड बीन वेटिंग फॉर मी, वैसे वेटिंग का मतलब होता है इंतज़ार करना, यहाँ पर इंतज़ार नहीं हो जाएगा, यहाँ पर वेटिंग से मुराद हो जाएगा पड़ा होना, ठीक है. Your letter had been waiting for me in our letter box. आपका खत या तुम्हारा खत हमारे letter box में पड़ा हुआ था. Because we were away from home. Away का मतलब ऐसे होता है far, दूर, लेकिन यहाँ पर हमारे पास away से मुराद हो जाएगा बाहर. Because we were away from home for about a week. क्योंकि हम तकरीबन एक हफ्ते के लिए घर से बाहर थे. बामुहावरा तर्जुमा क्या हो जाएगा, तुम्हारा खत हमारे letter box में पड़ा हुआ था क्योंकि हम, ये कई अरसे से पड़ा हुआ था, क्योंकि हम एक हफ्ते के लिए घर से बाहर थे. एक्चुअली सिंस क्वाइट सम टाइम वी हैड बीन प्लानिंग टू विजिट नारान. अंडरलाइन द न्यू वर्ड एक्चुअली. द इंग्लिश मीनिंग ऑफ द वर्ड एक्चुअली इज इन फैक्ट दरअसल. सो एक्चुअली दरअसल. सिंस क्वाइट सम टाइम, कुछ वक्त से, वी हैड बीन प्लानिंग, हम मंसूबा बना रहे थे टू विजिट नारान, नारान सैर करने का या नारान जाने का. दरअसल कुछ अरसे से हम नारान जाने का मंसूबा बना रहे थे. देयरफॉर एज सून एज माई एग्जामिनेशंस फिनिश्ड माई फादर अरेंज्ड अ फैमिली ट्रिप टू नारान. अंडरलाइन द न्यू वर्ड देयरफॉर. द इंग्लिश मीनिंग ऑफ द वर्ड देयरफॉर इज एंड सो, चनांचे एंड सो. Next word is arranged. Arranged. The English meaning of the word arranged is organized.
क्या हो जाएगा, ऑर्गेनाइज्ड यानी के इंतजाम। देयरफॉर एज सून एज माय एग्जामिनेशंस फिनिश्ड, चनांचे जूं ही मेरे इम्तिहानात ख़त्म हुए, जूं ही मेरे इम्तिहानात ख़त्म हुए, माय फादर अरेंज्ड अ फैमिली ट्रिप टू नारान, मेरे अबू ने नारान की सैर का इंतज़ाम किया या नारान जाने का इंतज़ाम किया, ऑर्गेनाइज्ड ठीक है, अरेंज्ड इंतज़ाम किया। सो बेसिकली इन दैट होल पैराग्राफ द राइटर सलमा खान, द राइटर इज सलमा खान हु इज़ राइटिंग अ लेटर, सो शी इज़ टेलिंग हर फ्रेंड दैट योर लेटर वॉज इन द लेटर बॉक्स एंड वेटिंग फॉर अस बिकॉज वी वर नॉट एट होम, वी वर प्लानिंग टू गो टू नारान एंड देयरफॉर अ फ्यू डेज लेटर वी विजिटेड देयर, सॉरी अ फ्यू डेज अगो नॉट लेटर, लेटर मीन्स बाद में, सो अ फ्यू डेज अगो वी विजिटेड नारान, देन वी लेफ्ट पेशावर अर्ली मॉर्निंग एंड इन 4 hours रीच्ड अबटाबाद एट आर अंकल्स हाउस, वी लेफ्ट पेशावर अर्ली मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग मीन सुबह सवेरे, हम सुबह सवेरे पेशावर से रवाना हुए। अब इससे हमें ये बात भी पता चल रही है कि लिखने वाली कहाँ रहती है, पेशावर, हम सुबह सवेरे पेशावर से रवाना हुए एंड इन 4 hours रीच्ड अबटाबाद, और 4 घंटे में अबटाबाद पहुँच गए एट आर अंकल्स हाउस अपने चचा के घर, हम सुबह सवेरे पेशावर से रवाना हुए और 4 घंटे में अपने चचा के घर एबटाबाद पहुंच गए। नेक्स्ट मॉर्निंग वी स्टार्टेड आर जर्नी टूवर्ड्स नारान, अगली सुबह वी स्टार्टेड आर जर्नी, हमने अपना सफ़र शुरू किया टूवर्ड्स नारान, नारान की तरफ, अगली सुबह हमने नारान की तरफ अपना सफ़र शुरू किया। द नाइजी रिवर कुनहार पासिस थ्रू द सिटी ऑफ बालाकोट, दस वी हैड टू पास ओवर अ सस्पेंडेड ब्रिज ऑन रिवर कुनहार, अंडरलाइन द न्यू वर्ड नाइजी, द इंग्लिश मीनिंग ऑफ द वर्ड नाइजी इज लाउड, लाउड यानी के शोर मचाता हुआ, देन दस मीन्स पास ठीक है, देन न्यू वर्ड सस्पेंडेड, द इंग्लिश मीनिंग ऑफ द वर्ड सस्पेंडेड इज हैंग्ड, सस्पेंडेड इज हैंग्ड, सो तर्जुमा क्या हो जाएगा इसका, द नाइजी रिवर कुनहार पासिस थ्रू सिटी ऑफ बालाकोट, शोर मचाता हुआ दरियाए कुनहार बालाकोट के शहर से गुजरता है, शोर मचाता हुआ दरियाए कुनहार बालाकोट के शहर से गुजरता है, दस वी हैड टू पास ओवर अ सस्पेंडेड ब्रिज ऑन रिवर कुनहार, पस हमें इसे अबूर करने के लिए, या यूं कर लें पस इसे अबूर करने के लिए एक आविजां पुल से दरियाए कुनहार को अबूर करना पड़ा, या यूं कर लें पस हमें आविजां पुल पर से दरियाए कुनहार को अबूर करना पड़ा, पार करना पड़ा ठीक है। बामुहावरा तर्जुमा पूरी लाइन का क्या हो जाएगा, एक बार फिर पढ़ लेता हूँ, कि शोर मचाता हुआ दरियाए कुनहार बालाकोट के शहर से गुजरता हुआ है, गुजरता है, पास हमें आविजां पुल पर से दरियाए कुनहार को अबूर करना पड़ा। दैट्स इट, आई थिंक इट्स इनफ फॉर टुडे, एंड नाउ मूविंग टुवर्ड्स द मेन पॉइंट्स ऑफ टुडेज लेक्चर। सो व्हाट वी हैव लर्न टुडे, द फर्स्ट थिंग वी हैव लर्न टुडे इज द पार्ट्स ऑफ द लेटर, सो बेसिकली यू विल हैव टू नो दैट हाउ मेनी पार्ट्स ऑफ अ लेटर, देयर आर 4 parts ऑफ अ लेटर, हाउ मेनी पार्ट्स ऑफ अ लेटर, देयर आर 4 parts of a letter, and these are beginning or heading, then salutation, then body, and then subscription. Second part is, main point is that types of letter. There are 2 types of letters, formal letters and informal letters. Then you will have to remember to whom you write formal letters and to whom you write informal letters. Third point, Salma's father arranged a family trip to Nahran. This means Salma is the writer of that letter. So, Salma's father arranged a family trip to Nahran. First day, they stayed at their uncle's house. The next point is, next morning, they started their journey towards Nahran. And sixth point is that they passed through the city of Balakot and crossed river Kunhar, which was very noisy. And now moving towards your homework. Your homework is to write 2 things. The first thing is you will have to write that part. You will have to write, first of all, you will have to write the name of the chapter on your neat copy. Then you will write 4 parts of a letter. Then their names beginning or heading, salutation, greeting, body, and then ending or subscription. Then you will write there are 2 main types of letters, informal letters. Then you will write that these letters are written to their to friends and relatives, etc. in our daily life. And then you will write formal letters. Formal letters are those written for business or official purposes. After that, you will write the
few difficult new words and their English meanings and their Urdu meanings. These are, the first word is actually, in fact, darasal, therefore, and so, chinanche, arranged, organized, intizam, noisy, loud, shor machata hua, suspended, hanged, avizan, theek hai, suspended, hanged, latka hua ya avizan. And that's it. If you have any sort of a confusion in today's lecture, you can ask from me. Thanks and have a nice day.